गाइस बहुत ठंड हो रही है, -5 डिग्री टेम्परेचर है जहाँ मैंने पूछा है। भाई मेरे से तो बोला भी नहीं जा रहा। सोचो वहाँ उस दिन जब हम कसौल में उतरे 4 डिग्री था, तब हालत क्या हो रही थी। अभी तो मैंने भाई चार चीज़ें पहनी और मेरी हालत अभी भी ऐसी है कि भाई और ठंड लग रही है। तो ये देखो गाइस एकदम सुनसान अंधेरा, बहुत स्केरी सा है लेकिन मज़ा भी आ रहा है भाई। अभी भी रास्ता ऐसा ही है। जैसे ही मैंने कैंप की जिप खोली, जो मैंने नज़ारा देखा दोस्तों, अगर उसके लिए मेरे को 5,000 भी देने पड़े हो ना, 1,500 मैं दे के आया हूँ, 500 ज़्यादा दिए थे फिलहाल, लेकिन अगर मुझे 5,000 रुपये भी देने पड़े इस व्यू के लिए, 5,000 रुपये अभी दूंगा रोकड़ा। इतना प्यारा व्यू है, मतलब वाह, मैं आज तक लाइफ में एक्सपीरियंस नहीं किया। दिखाता हूँ मैं आपको। गुड मॉर्निंग गाइस, और वापस से नई सुबह है। आपको लग नहीं रहा होगा सुबह, क्योंकि बहुत ठंड हो रही है यहाँ पे। अभी बज रहे हैं 8:30 बज रहे हैं, और यहाँ का टेम्परेचर अगर मैं आपको बताऊँ तो आप हैरान हो जाओगे। अभी हो रहा है 5 डिग्री हो रहा है, और हाथ पैर जो है जम रहे हैं। मैंने देखो कितने कपड़े पहन रखे हैं, उसके बाद भी मुझे ठंड लग रही है थोड़ी बहुत। तो ऐसा है। और अभी मैंने चेकआउट कर लिया इससे अपने हॉस्टल से। ये देखो बहुत प्यारा हॉस्टल है, थोड़ा सा ऊपर है, मतलब सीढ़ियाँ हैं यहाँ काफ़ी, 100-150 सीढ़ियाँ चढ़ के ऊपर आना होता है, लेकिन हॉस्टल बहुत प्यारा है और काफ़ी साफ़ है। बिकॉज अभी रिसेंटली ही ये बना है गोस्ट ऑफ, तो आप यहाँ आ सकते हो। मैं आपको रेकमेंड करूँगा। मैं 5 में से इसको 4.5 रेटिंग दे सकता हूँ, क्योंकि मतलब वॉशरूम्स भी क्लीन थे, बेड्स भी साफ़ थे, कंफर्टेबल था, और कॉमन एरिया भी अच्छा था। तो आप आ सकते हो। और अभी तो फ़िलहाल मैं जा रहा हूँ खीरगंगा की ट्रैक पे। तो मैं बहुत एक्साइटेड हूँ, क्योंकि खीरगंगा मेरे को ट्रैकिंग करना बहुत पसंद है। बहुत, मतलब थक जाता हूँ लेकिन ट्रैकिंग करना पसंद है। तो ऐसा सीन है। और खीरगंगा का ट्रैक मैंने पहले भी किया था, और ऊपर जाके जो है टेम्परेचर आपका -3 से -4 जा रहा है, जो मैंने अभी चेक किया। तो उस चीज़ के लिए मैं और एक्साइटेड हूँ कि भाई वहाँ स्नोफॉल होगी तो वो भी देखने को मिलेगी और सब। तो चलते हैं गाइस, और दिखाता हूँ मैं आपको कि मैं यहाँ से मैं लोकल बस लेके एक जगह का नाम है, मैं नाम अभी मेरे को स्किप हो गया, अभी याद था मेरे को, तो अभी मैं वो देख के मैं बताता हूँ आपको कौन सी जगह। वो डैम है, तो वहाँ से जो है ट्रैक स्टार्ट होता है। तो मैं वहाँ तक जा रहा हूँ, और यहाँ से अराउंड 50-60 रुपये लगते हैं उस बस के। लोकल बस है जो जैसे हमारे दिल्ली में DTC चलती है, जो स्टेट बसेज होती है। तो यहाँ से 10 किलोमीटर है वो, और वो 9 बजे चलती है। तो अभी मेरे को जाना पड़ेगा यहाँ से 10 मिनट की वॉकिंग है, फिर कुछ खाएंगे भी और वहीं खड़े हो जाएंगे बस स्टैंड पे, तो वेट कर लेंगे और चलते हैं फिर। और वहाँ से जो है ट्रैकिंग, मैंने एक पैकेज लिया हुआ है 1500 का है, उसमें ट्रैकिंग पूरा लेके जाएंगे हमें, और ऊपर डिनर कराएंगे, कैंपिंग रहेगी, अगले दिन का ब्रेकफास्ट रहेगा, और वापस लेके आएंगे। लेकिन मुझे थोड़ा सा महंगा पड़ा ये, क्योंकि मैंने यहाँ गोस्ट स्टॉप में पता किया तो ये 1000 रुपीज़ लेने हैं सेम पैकेज का। तो कोई नहीं, मतलब थोड़ा सीज़न का टाइम है तो अब ठीक है, अब कुछ नहीं कर सकते, अगली बार ध्यान रखेंगे। तो ये आप लोग ये ध्यान रखना। चलते हैं अभी, फिर लेट हो जाऊंगा, वरना फिर मैं ट्रैक के लिए लेट हो गया तो वो ग्रुप जो है वो निकल जाएगा, और ग्रुप नहीं भी निकले लेकिन वो बस छूट जाएगी मेरी, और 9 बजे के बाद फिर सीधा 11 बजे की बस। तो चलो चलते हैं गाइस। यहीं पे ही है जो जहाँ बस स्टैंड है, तो हमने यहाँ पे बैग्स अपने रखवाए हैं। 30 रुपीज़ पर बैग लिए इन्होंने। इनके पास लॉकर नहीं थे, लेकिन हमने कहा भाई रखवाने तो है ही, तो अभी तो ऐसे ही रखवा दिए। और जो हम जहाँ जा रहे हैं, जो जगह मेरे को अभी याद नहीं आ रही थी, उस मतलब जो स्किप हो गया था मेरे दिमाग से, वो है ब्रिशानी, बरसैनी, मतलब ऐसा ही कुछ कहते हैं, प्रोनाउंसिएशन मेरे को पता नहीं। तो वहाँ के लिए बस है, वही डैम के लिए। तो वहाँ से जो है ट्रैकिंग स्टार्ट होती है। तो यहाँ से अभी 8:45 की बस कह रहे हैं, 8:45-8:50 की बस है। तो अभी जो हो रहे हैं वो 8:40 हो गए हैं। तो अब देखते हैं, कुछ खाते हैं फटाफट थोड़ा बहुत, और फिर चलते हैं। आ गई है हमारी 9 बजे पूरे, और हम ब्रेड ऑमलेट खा रहे थे, तो हम प्लेट में लेके गए हैं। फिर हमने कहा भाई रास्ते में खा लेंगे। ये बस है, बस पूरी भर गई है, और ऐसा है कुछ। हम लोग भी ब्रेड ऑमलेट खा रहे थे, हमने फटाफट हमने कहा भाई पैक कर दो, हमारी बस छूट जाएगी। तो ऐसा है, और अभी चलते हैं। अभी मैं 3 वाली सीट पे बैठ जाऊँगा, अभी तो 2 वाली सीट में है, तो भाई फंस रहे हैं थोड़ा सा, क्योंकि कपड़े बहुत पहन रखे हैं। तो चलते हैं गाइस। तो गाइस ये 2 जनों के हैं, 100 रुपये लग रहे हैं।
जो कसौल से बरशानी तक के बस में। और मैंने कहा आप लोगों को दिखा दूँ। तो अगर आप ये लोकल बस में आओगे तो 50 रुपीज़ पर हेड ही लगते हैं। और ये भाई साहब है कंडक्टर, टिकट तो नहीं देते, मतलब ऐसे फिजिकल टिकट, लेकिन 100 रुपीज़ लगते हैं। तो आपसे अगर कोई ज़्यादा मांगे तो आप ज़्यादा मत देना, 100 रुपीज़ ही लगते हैं। अगर आप लेट हो जाओगे बस लेने में तो प्राइवेट व्हीकल आपसे ज़्यादा ले सकता है, वो आपसे 500 या 700 के आसपास ले सकते हैं। तो इसीलिए इसमें आओ आराम से 50 रुपीज़ में। तो ऐसा है, चलते हैं फिर अब। यहाँ का व्यू बहुत सही है दोस्तों, वो देखो सारी स्नोफॉल हुई हुई है, ये सारे पहाड़, ये देखो, मतलब बहुत शानदार। मैं तो पूरे दिन बैठ सकता हूँ, इतना सही है। और वो देखो वो पूरा गांव है, क्या कलरफुल घर बने हुए, और नीचे कुछ ऐसा है, खाई है एकदम, मतलब। और ये जो है नदी बह रही है, बहुत सही लग रहा है। बहुत ठंडा मौसम है, 4 डिग्री हो रहा है, लेकिन धूप है तो इसलिए इतनी ठंड लग नहीं रही। करना, ग्रुप इकट्ठा रहे, सभी साथ चले। अगर किसी को प्रॉब्लम है, चलने में इशू आ रहा है, तो उसको हेल्प करो, साथ लेके चलो। कोई ग्रुप से अलग बंदा ज्वाइन मत करो ग्रुप के अंदर, ठीक है। और बाकी मजे करो, थोड़ा ट्रैक के चलते हो थोड़ा केयरफुली रहना। ये नहीं है कि मतलब इधर उधर चलते। समझ गए, आपका पूरा इशारा समझ गए हम। और एक और चीज, अगर बाई चांस कोई आगे निकलता है, उसको ये लगे कि मैं 30-40 मिनट उनसे पीछे वालों से आगे हूँ, तो उधर रुको, तब तक मैं चलूँगा, लास्ट में मैं नहीं आ लेता, तब तक वेट करना मेरा, ठीक है। ओके करते हैं। हाँ मैं लास्ट में रहूँगा। आगे कोई मतलब ये सबको साथ लेके आएंगे, चलते रहिए। ट्रायल मतलब सीधा ही ट्रायल है, ये नहीं है कि मतलब आप कहीं पजल हो गए, सीधा नॉर्मल ट्रायल आपको दिखता रहेगा, ठीक है। ये सबको लेके आएंगे आखिरी में। हाँ सियावर रामचंद्र की जय। तो गाइस ये यहाँ से अब हमारा ट्रैक जो है वो शुरू हो रहा है। तो उतर नहीं रहे, वो चढ़े थे और रुक गए हमारे लिए। यहाँ से उतरने का नहीं, उतरने का दूसरी साइड से है ब्रो।
तो भाई अभी बस 10 मिनट हुआ है ट्रैकिंग स्टार्ट हो गई। मुझे तो भाई बहुत शौक है ट्रैकिंग में, तो मेरे को बहुत मज़ा आ रहा है। तो वन ऑफ द बेस्ट ट्रैक जो मैंने आज तक किया वो यही वाला है। तो चलते हैं अभी आगे। तो वैसे फाइनली 6:15 बजे हम लोग पहुंच गए। हमने 1 बजे स्टार्ट किया था ट्रैक और अंधेरा हो गया अभी। जब मैं लास्ट टाइम आया था तो तब मैं गर्मियों में आया था, सितंबर में, तो तब जो है 6 बजे तक दिन था। तो अभी ऐसा कुछ दिख रहा है यहाँ, ये सारे कैंप्स हैं। तो आप अगर कभी भी आओ तो जो आपका इंस्ट्रक्टर है आपको स्टार्टिंग में कैंप के नाम बताएगा आपके वाले का, क्योंकि यहाँ पे 2 रास्ते कटते हैं। एक हम आगे आए हैं थोड़ा सा 200-300 मीटर, जहाँ पे काफ़ी सारे कैंप्स हैं, और एक जगह और है वहाँ 3-4 कैंप्स हैं, तो वो पहले ही है थोड़ा। तो एक वो ध्यान रखना, क्योंकि अगर आप अपने ग्रुप से अलग हो गए हो तो एटलीस्ट आप कैंप तक तो पहुँच पाओगे। तो ये देखो गाइस, एकदम सुनसान अंधेरा, बहुत स्केरी सा है, लेकिन मज़ा भी आ रहा है भाई। अभी भी रास्ता ऐसा ही है। जब मैं आया था दोस्तों तो तब इतने सारे कैंप्स नहीं थे यहाँ, तब 3 या 4 ही थे और एक ही स्पॉट था, मतलब अलग से रास्ता नहीं कट रहा था कोई। लेकिन अभी 4-5 साल में काफ़ी डेवलपमेंट हो गई है ये कह सकते हैं, या काफ़ी ऑप्शंस आ गए हैं। तो अभी तो ब्रो टेम्परेचर मुझे लग रहा है -1 तक हो गई, बहुत ठंड लग रही है, और काफ़ी हाई ऑल्टीट्यूड है ना, तो सांस भी फूल रही है। तो चलता हूँ मैं ऊपर, अब भाई थक गया हूँ मैं। वेलकम टू खीर गंगा, फाइनली पहुँच गए हैं, और यहाँ काफ़ी सही वाइब है। तो अभी ऊपर चढ़ते हैं, देखते हैं। हमारे कैंप का नाम है खीर गंगा हाइक्स। तो ये वाला जो है ये माउंटेन व्यू है, खाली पड़ा है, ये ऐसे झूले वूले भी लगे हुए हैं। और अगर आप आओ तो कैंप्स आपको सस्ते ही मिल जाएंगे, मतलब 1000 रुपीज़ पर कैंप मिलेगा, उसमें आप 4 से 5 लोग रह सकते हो। और ऐसा कुछ है भाई, ये वेलकम टू खीर गंगा यूनिवर्सल कैंपिंग।
ये देखो गाइस कितनी तेज़ हवा चल रही है, मतलब हाथ पैर ऐसे जमे पड़े हैं। और ये सारे कैंप्स हैं, जो ये सेंटर में जिसकी जिप है वो डुअल शेयरिंग है, जिसकी साइड में जिप है वो कॉर्ड शेयरिंग है। भाई एक मिनट इसे खोल लेता हूँ। ये देखो भाई स्नोफॉल हुई हुई है, इसको देख के ही मेरे को ठंड लग रही है भाई। कुछ ऐसा है भाई, ये देखो अंदर से तो भाई गर्म है, ऐसे एक लाइट बल्ब भी दे रखा है। भाई बंद कर देते हैं, कमरा ठंडा हो जाएगा हमारा। भाई वहाँ पे एक बॉनफायर चल रही है, वहाँ बैठे हैं लोग। और यहाँ तक के कैंप्स हैं हमारे, ये सिटिंग एरिया है। और भाई कह रहे हैं सुबह 9 बजे जो है ब्रेकफास्ट लगेगा और 9:30 पौने 10 या 10 बजे तक मैक्सिमम हम निकल जाएंगे। तो अभी मैं अंदर चलता हूँ भाई, हाथ और मुंह दोनों जम रहे हैं। और ये देख लो भाई, आखिरी बार एक बार ये व्यू देख लो अभी के लिए, तो चलते गाइस। हे गाइस, गुड मॉर्निंग और वेलकम टू खीरगंगा। खीरगंगा से आपका स्वागत है। और यहाँ पे आप मानोगे नहीं क्या टेम्परेचर हो रहा है, आप गेस करो। चलो बता तो मैं दूंगा वैसे अगले 10 सेकंड में, लेकिन आप गेस करो। -5 तो मैंने आपको रात को कल बता दिया था, लेकिन अभी क्या हो रहा होगा? -8 डिग्री टेम्परेचर। मेरे पास इंटरनेट नहीं है, मैंने किसी से पूछा है जो यहाँ पे है लोकल भाई, तो उनके पास आता है, उनके पास वो होता है थर्मामीटर कह लो या कुछ भी कह लो, उसमें उन्होंने बताया -8 डिग्री। मैंने कहा भाई मैं -5 के हिसाब से कपड़े नहीं लाया, तो तू -8 कैसे बता रहा है भाई? और जैसी सुबह मैं उठा, मतलब अभी मैं 15 मिनट पहले ही उठा हूँ, 7:30 बज रहा है अभी, मुझे बारिश की आवाज़ आई। मैंने कहा भाई बारिश कैसे हो रही है यार, अभी बारिश होगी तो हम ट्रैकिंग नहीं कर पाएंगे। और मुझे लोगों की भी आवाज़ आई, भाई मेरी फ़ोटो खींचो आसपास के कैंप वाले। मैंने कहा भाई बारिश में कौन फ़ोटो खिंचवा रहा है? जैसे ही मैंने कैंप की जिप खोली, जो मैंने नज़ारा देखा दोस्तों, अगर उसके लिए मेरे को 5,000 भी देने पड़े हो ना, 1500 मैं दे के आया हूँ, 500 ज़्यादा दिए थे फिलहाल, लेकिन अगर मुझे 5,000 रुपये भी देने पड़े इस व्यू के लिए, 5,000 रुपये अभी दूंगा रोकड़ा। इतना प्यारा व्यू है, मतलब वाओ, मैं आज तक लाइफ में एक्सपीरियंस नहीं किया। दिखाता हूँ मैं आपको, ये देखो भाई। ओ भाई भाई मेरे हाथ कांप रहे, इतनी ठंड हो रही है। और वाओ भाई, सामने वाला पहाड़ नहीं दिख रहा जो 100 मीटर दूर भी नहीं है। हमको थोड़ा सा हटियो भाई, इधर आ जा प्लीज़। हाँ ये देखो भाई, ये कलरफुल जो झंडे हैं इनके रिलीजियस, उसके साथ कितना प्यारा व्यू आ रहा है भाई। भाई बहुत ठंड है भाई, देख लो। और अब अभी इससे पहले स्नोफॉल और तेज़ हो गई थी, लेकिन अब जो है स्नोफॉल बंद हो गई है, तो अभी क्लियर व्यू दिख रहा है। आप लोगों को मैं वीडियो दिखाता हूँ, पूरी व्यू दिखाता हूँ कैसा है। और पीछे देखो भाई जमा हुआ आदमी खड़ा है वो तो। और यहाँ का कुछ व्यू ऐसा है और बहुत ठंड है भाई, एक्सपेक्ट नहीं किया था कि ऐसा सीन दिखेगा। तो अभी ऐसा है। और एक ऊपर मंदिर है, थोड़ी सी ऊपर जाके 3-4 लोग गए हैं। और अरे बताओ भाई, फिसल रहा हूँ मैं तो। 3-4 लोग गए हैं और हमारे साथ और 2-3 लोग हैं, वो अभी खाना वाना खा रहे थे, ब्रेकफास्ट कर रहे थे। तो उन्होंने कहा कि भाई 5 मिनट रुक जाओ, चलते हैं फिर। तो अब 5 मिनट रुके, हम उनके वेट कर रहे हैं। मैंने कहा तब तक आप लोगों के लिए वीडियो बना लूँ। सुबह इसलिए नहीं बना पाया, थोड़ी फ़ोटो खींचा था, फिर एकदम से मेरा फ़ोन बंद हो गया, बैटरी डिस्चार्ज हो गई। तो चार्जिंग पे लगाया था, यहाँ पे लाइट भी नहीं है अभी, सुबह से ही लाइट नहीं है, तो पावर बैंक पे लगाया था, तो इसीलिए थोड़ा सा टाइम लग गया मेरे को। और अब जो है चार्ज हो गया। अब मैं आपको पूरा प्रॉपर व्यू दिखाऊंगा, बहुत सेक्सी लग रहा है। मतलब ये व्यू तो, मतलब ऐसे व्यू के लिए तो भाई मैं फिर से आ जाऊँ अगले महीने, ऐसा है। मतलब 12 किलोमीटर का ट्रैक, क्या मैं तो 20 किलोमीटर 40 किलोमीटर का ट्रैक भी कर लूँ, इतना बढ़िया व्यू है। एक्सपेक्ट नहीं किया था ऐसा, लेकिन अबव एक्सपेक्टेशन गया है ये। तो दिखाता हूँ मैं आप लोगों को कैसा है सारा। किचन में घुस गया।
तो गाइस अब हम सारे जो हैं वो जा रहे हैं टेंपल। ऊपर है 200 मीटर ऊपर होगा। भाई बहुत स्नोफॉल हो रही है, हालत ख़राब है। और यहाँ बहुत स्लिपरी रास्ता भी हो गया बर्फ़ की वजह से भाई। लेकिन कसौल आना और खीरगंगा आना मेरा सक्सेसफुल रहा। अच्छा है मैं इसी टाइम पे आया हूँ। अगर और बाद में आया होता तो भाई और ज़्यादा स्नोफॉल होती, फिर तो हालत ख़राब थी। एकदम प्रॉपर टेम्परेचर यही है। ओ भाई आप मेरी जैकेट पे देख पा रहे होगे भाई कितनी स्नोफॉल हो रही है इस टाइम। अभी बादल भी गरज रहे थे तो आई गेस और ज़्यादा स्नोफॉल होगी। तो भाई मैंने रेन कोट नहीं लिया। हमारा जो इंस्ट्रक्टर है वो कह रहा था रेन कोट हो तो भाई पहन लेना, क्योंकि वरना कपड़े उपड़े गीले हो जाएंगे इसमें। व्यू दिखाता हूँ मैं आपको, रास्ता दिखाता हूँ। आराम से भाई आराम से, गिर जाऊँगा। आगे की वीडियो कौन बनाएगा। भाई बड़े ध्यान से उतरना और चलना पड़ रहा है, क्योंकि मेरे ये स्पोर्ट शूज़ है, स्नो बूट्स भी नहीं है। सोच रहा था किराए पे ले लूँ, नीचे से मिलते हैं 150 के, जहाँ से ट्रैक स्टार्ट होता है। लेकिन फिर मैंने कहा यार स्नोफॉल तो होगी नहीं, मना ही कर रहे थे सारे लोग, तो लिए नहीं मैंने। लेकिन सही है, कोई नहीं, मैनेज हो जाएगा। भाई हो रहे हमारे और लोग आ रहे हैं भाई। 9:30 हो गए हैं और अब हमारा निकलने का भी टाइम हो गया है। जल्दी जल्दी हो के आते हैं। भाई बहुत फिसल रहे हैं भाई। भाई मुंह खोल रहा हूँ, सारी बर्फ ही बर्फ आ रही है मुंह में। इस पे भी तो बर्फ लगी है सारी। ओ बहन इसकी आँख। ये था वो जो प्रॉपर वाला हॉट वाटर स्प्रिंग था। पानी आनी बंद करा हुआ है यहाँ पे अब। बहुत शांति है भाई यहाँ पे। ये देखो ये छोटे छोटे पेड़ों पे कैसे बर्फ जमी हुई है। पैरों की हालत ख़राब है भाई, मैं 2 बार गिर चुका हूँ। अभी मेरा मुंह भी फटता इसी चक्कर में। आ गए भाई मंदिर फाइनली। बहुत प्यारा लग रहा है, और स्नो में तो नेक्स्ट लेवल ही। भाई फाइनली पहुंच गए। 2-3 बार गिरते हुए पहुंच ही गए। वीर बजरंगी का बोलो हर हर महादेव। भाई अब वापस जा रहे हैं। आप लोगों को थोड़ा ब्लर दिख रहा होगा,
हाँ, क्योंकि कैमरा पे सारी बर्फ़ हो गई है फ़ोन पे, लेकिन अब क्या करें, कोई ऑप्शन है नहीं मेरे पास अभी। बहुत स्नोफॉल है ब्रो, बहुत ज़्यादा। इस चीज़ के लिए मैं प्रिपेयर्ड नहीं था और ना मेरा फ़ोन, तो इसीलिए बाकी चलते हैं अब। आई गेस मैं आपको जाते हुए रास्ता नहीं दिखा पाऊँगा, तो इसीलिए मैंने कहा अभी थोड़ी सी वीडियो बना लेता हूँ, क्योंकि भाई फ़ोन की बैटरी मेरी इतनी ज़्यादा ड्रेन हो रही है, पता नहीं क्यों। बर्फ़ में 20% थी थोड़ी देर पहले और बंद हो गया जब आपको बताया अभी मैंने। अभी भी ज़्यादा है नहीं, 40 के आसपास है, तो ऐसा कुछ है। आई लव यू खीरगंगा, क्या अनएक्सपेक्टेड चीज़ दिखाई है। देख सकते हो आप मेरी हालत, ऐसी मैं भालू जैसा बन के आ रहा हूँ। और आधा रास्ता हो गया, 4 किलोमीटर हो गए हैं। अब यहाँ पे वाटरफॉल पे आ गए हम। व्यू बहुत प्यारा आ रहा है, यहाँ पे भी स्नोफॉल हुई हुई है, तो मेरे पीछे देख सकते हो। रास्ता बहुत ही स्लिपरी हो गया, और यहाँ भी थोड़ी देर रुकेंगे, मैगी वैगी खाएंगे, चाय वाय पियेंगे, देखते हैं और चलते हैं फिर, क्योंकि अभी स्नोफॉल अगर शुरू हो गई फिर से तो और ज़्यादा खतरनाक हो जाएगा, तो चलते गए।